रेडमी, पोको और Xiaomi का फ़ोन यूज़ करते हैं तो आपने ये प्रॉब्लम ज़रूर फेस किया होगा। यदि आप रिंगटोन को इंक्रीज़ करते हैं तो नोटिफिकेशन का साउंड भी इंक्रीज़ हो जाता है, क्योंकि इसमें कोई सेपरेट नोटिफिकेशन और रिंगटोन के लिए कोई साउंड नहीं है। इस चीज़ का सॉल्यूशन आ चुका है, इसलिए वीडियो पूरा देखिएगा। तो आपको सेटिंग्स में जाना है, साउंड में जाना है, एडिशनल सेटिंग्स में जाना है और सेपरेट नोटिफिकेशन साउंड एंड रिंगटोन साउंड को इनेबल कर देना है। फिर आप देखेंगे कि आप दोनों को मैनुअली अलग अलग कंट्रोल कर सकते हैं। बट एक दिक्कत है कि ये सिर्फ HyperOS फ़ोन्स में ही आया है। कैसा लगा इन्फॉर्मेशन? अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।